मैं हूँ ज़िशान साबिर। एक बार फिर से मैं आज आपके समक्ष एक नई कविता लेकर उपस्थित हूँ। आज के कविता का शीर्षक है एक ज़माने की कविता। कवि हैं आलोक धनवा जी। तो आइए पेश है उनकी ये बहुत ही खूबसूरत रचना, एक ज़माने की कविता। वहाँ डाल पर फल पकते थे और उनसे रोशनी निकलती थी। हम बहुत तेज़ दौड़ते थे मैदान से घर की ओर, कभी तो आगे आगे हम और पीछे पीछे बारिश। ऊंची घास की जड़ों के बीच छोटे छोटे फूल खिलते थे, किसी और ही पौधे से घास के अंदर झांकने पर ही दिखते थे। कभी जब अचानक मेघ घिराते और शाम से पहले शाम हो जाती तो माँ हमें पुकारती हुई गांव से बाहर तक आ जाती। अगर हम देर रात तक जगे होते तो अंधेरे में कई तरह की आवाज़ें सुनते जिन्हें हम दिन में कभी नहीं सुन पाते। कुएं में डोल डुबोने की आवाज़, जानवरों की भारी सांस, कोई अकेला पक्षी तारों के बीच ऊपर बोलता जाता हुआ। फसल की कटाई के समय पिता थके मादे लौटते तो माँ कितने मीठे कंठ से बात करती। काली रात बहुत काली होती थी, सफ़ेद रात बहुत सफ़ेद होती थी। बहन की सहेली थी सुजाता, पोखर के घाट पर गाती थी। एक लड़का था घुंघेले बाल वाला दिवाकर, छिपकर उसका गाना सुनता। एक दिन सुजाता चली गई बंगाल, उसका परिवार भी, और दिवाकर रह गया बिहार में। कई लोग गांव छोड़कर चले जाते और फिर कभी वापस नहीं आते। बरसात में चलती पुरवाई, बहन के साथ हम बगीचे में भटकते। बहन दिखाती कि एक पेड़ कैसे भीगता है। ऊपर पत्तों से चू रहा होता पानी, जबकि भीतर की शाखें बिल्कुल कम गीली और नीचे का मोटा तना तो शायद ही कभी भीगता। वहाँ छाल पर हम गोंद छूते। बगीचे में हर ओर एक महक होती, खूब अच्छी लगती। माँ जब भी नई साड़ी पहनती गुनगुनाती रहती। हम माँ को तंग करते, उन्हें दुल ना करते। माँ तंग नहीं होती बल्कि नया गुड़ देती। गुड़ में मूंगफली के दाने भी होते। जब माँ फुर्सत में होती तो हमें उन दिनों की बातें सुनाती जब वो खुद बच्ची थी। हमें मुश्किल से यकीन होता कि माँ भी कभी बच्ची थी। दिया बाती के समय माँ गाती, शाम में रोशनी करते हुए गाना उन्हें हर बार अच्छा लगता। माँ थी अनपढ़, लेकिन उनके पास गीतों की कमी नहीं थी। कई बार नए गीत सुनाती। रही होगी कोई अनाम गराम कवि। शाम की रोशनी के सामने वो गाती। हम सभी भाई बहन उनके बदन से लगकर चुप हो उन्हें सुनते। वो इतना बढ़िया गाती कि लगता कि कोई और काम ना करें, लेकिन तभी उन्हें जाना पड़ता रसोई में। आंचल की ओट में दीप की लौ को हवा से बचाती वो आंगन पार करती। गोधुली में नीम के नीचे से हम उन्हें देखते रसोई में जाते हुए। जैसे जैसे रात होती हम माँ से तनिक दूर नहीं रह पाते। आज सालों बाद मैं नहीं भूला वो माँ का शाम में गाना, चांद की रोशनी में नदी किनारे जंगली बेर का झरना। इन सब को मैंने बचाया दर्द की आंधियों से। धन्यवाद।